प्राचीन इतिहास रे अनेक किंवदंती रही। राजा राजुरांक शासन कथा कहतु किंबा सामग्री सेतेबेले जो सामग्री व्यवहार करा जाउथिला आधुनिक समाज ताहा हुए तो कम देखिछि। तुतन खामुन मिसर जड़े राजा थिले। विंश शताब्दी रे जहांकर समाधिर संधान मिलिथिला। एही समाधिरु मिलिथिबा सामग्री आश्चर्यचकित करिथिला। एथिरे सुवर्ण कफिन एवं तुतन खामुनकर सज्जा बाड़ी मास्क सहित अनेक सामग्री मिलिथिला। एथिरे तुतन खामुनकर तुरी मध्य थिला। 3000 वर्ष पूर्वर सही तुरी सहित जोड़ी हुई रहिछि किछि अंधविश्वास। एई तुरी को बजाइबा द्वारा द्वितीय विश्वयुद्ध आरंभ होइतिला बोली किछि विश्वास करंती। एप्रिल द्वितीय सप्ताह 1939 मसीह द्वितीय विश्वयुद्ध आरंभ हेबार प्राय 4.5 मास पूर्व बीबीसी द्वारा एक पूर्व रेकर्ड होइतिबा तुरी ध्वनि प्रसारण करा जाइतिला। विश्वास करा जाय जे एई ध्वनि जोगु द्वितीय विश्वयुद्ध आरंभ होइतिला, जेउथिरे 7 रु 8.5 कोटी लोक प्राण हराइथिले। सेबेठारु विश्वास करा जाय जे एई तुरीर एक जादू शक्ति अछि जहा युद्ध आरंभर संकेत देई थाए। एई तुरीटी प्रिंस आल्बर्ट को 11तम हुसर रेजिमेंटर बैंडमैन जेम्स टार्पन बजाइथिले। तुरी बाजिबा पूर्व ही अघटन सबू घटिबारे लागिथिला। तुरी रेकर्डिंग प्रसारणर 5 मिनिट पूर्व लाइट चली जाइथिला। रेडियो उपस्थापिका रेक्स कीटिंग तांको स्क्रिप्ट को मोहम्मती आलोकरे पढ़िथिले। किछि लोक विश्वास करंती जे आलोक बंद हेबा एक बड़ चेतावनी थिला। दुईटी तुरी 3 मिनिटर रेकर्डिंग रे प्राचीन इजिप्टर झलक देखिबाकू मिले। एहाकू बजाइबा परे कीटिंग कहिथिले जे ए तुरी बजाइबा एते सहज नुहे। प्रत्नतत्वविद हावार्ड क्वार्टर 1922 मसीह इजिप्ट रे तुतन खामुन को समाधि संधान करिथिले। सेठारु मिलिथिबा दुईटी तुरी दुनियार सर्वपुरातन वाद्ययंत्र भावरे परिगणित हुअन्ति। गोटिए तुरी तंबारे निर्मित होइतिबा बेले अन्यटी रूपा और काठरे निर्मित। एथिरे प्राचीन इजिप्टर देवता मानकर चित्र रहिछि। तुरीटी केते बड़ होइतिबो ताकु नै आपणक मनरे प्रश्न आसुथिबो। तेबे सुनंतु, तुरीर लंब 58 सेंटीमीटर एवं प्रस्थ 4 सेंटीमीटर। विश्वास करा जाय जे सेगुड़िक सामरिक उद्देश्य रे व्यवहृत होइतिला। विशेषज्ञ माने सिद्धांत नैछन्ति जे राजा हुए तो तांको सैन्य बाहिनी सहित जोगाजोग पई एहाकू व्यवहार करिथिबे। केवल द्वितीय विश्वयुद्ध नुहे, 1967 मसीह 6 दिनिया अरब इस्राएल युद्ध और 1990 उपसागरीय युद्ध पूर्व एई तुरी को बजा जाइथिला बोली किछि कहंती। ब्यूरो रिपोर्ट, नंदिघोष डिजिटल।